मिश्री काढ़ा नमस्कार। टिके टिके शीत आसलानी, वर्षा गला, बर्तमान शीतर आगमन। घरे घरे समस्ते प्राय घरे घरे ठंडा खास ज्वर लोक मैंने पीड़ित अच्छा। आज से मिश्री काढ़ा प्रस्तुत करवा जहाँ को पीले कि एसनफुलिया आउ गला जनित रोगरू मुक्ति मिले। चलतु प्रस्तुत करवा। प्रथमे पानी देवा, आपण अनुसार पानी देवे। मैं 3 कप पानी दूची। से गोलमरीच गुंड, अदा छेचा, तेजपत्र आउ मिश्री पकेबा, आउ तुलसी पत्र भी पकेबा। ताकू फुटेबा, धीमी आंचरे फुटेबा, प्राय 5 मिनिट पर्यंत फुटेबा। जेमिति 3 कप रु 2 कप पानी रहिबो। फुटीगला परे अल्प चापती पकई 1 सेकेंड फुटेबा, ताकू छाणी पीबा। वर्तमान आमर मिश्री काढ़ा प्रस्तुत हो गला। पियंतु और पियंतु।